कुदरत का कहर और प्रशासन की लापरवाही का शिकार हुआ मासूम अबू बकर। गटर के मेन होल में गिरने से हुई मौत। मुंबई से सटे नाला सोपारा इलाके में कल शाम 5 बजे के करीब 6 साल का अबू बकर नामक मासूम मेन होल में गिर गया। दरअसल कल अबू अपनी 3 साल की बहन के साथ शाम को 5 बजे के करीब संतोष भवन बनारसी होटल के पास खेल रहा था। खेलते समय वह गटर के मेन होल में गिर गया। पास में खड़े एक लड़के ने उसे गिरते चेंबर में देखा। घटना के बाद मौके पर मौजूद लोगों ने वसई विरार फायर ब्रिगेड और स्थानीय पुलिस को बुलाया। इसके बाद प्रशासन और स्थानीय लोगों ने मिलकर अबू की तलाश शुरू की, लेकिन अबू का कुछ पता नहीं चल पा रहा था। इसके बाद भी कोशिश जारी थी, लेकिन 5 घंटे के बाद तकरीबन 10:30 बजे के आसपास कृष्णा सागर सोसाइटी के गार्डन एवराइज क्षेत्र में उसका शव बरामद हुआ। मासूम की मौत की खबर सुनकर घर वालों का रो रो कर बुरा हाल है। घटना बेहद ही दर्दनाक है। इस घटना से प्रशासन और लोगों को आगे के लिए सतर्क रहना चाहिए ताकि इस तरह की घटना दोबारा न हो। कैमरामैन शफीक साकुलकर के साथ मैं समीर सिद्दीकी की रिपोर्ट। मुझे बताइए आपके बच्चे का नाम क्या था और कैसे गया, क्या बह गया? अबू बकर था मैं हमारे बच्चे का नाम। हाँ, तो ये जो गटर है ना माना नगर पालिका वाला, उसकी वजह से हमारे बच्चे का सत्यानाश हुआ। नहीं तो बच्चा जाता नहीं था हमारा, वो किधर ही नहीं जाता, घर में ही रहता है। क्या कहना चाहेंगे पूरा इस मामले में? हम यही चाहते हैं कि बस हमारा गटर बन जाए, सब अच्छा हो जाए। आज हमारा बच्चा गया, कल हर किसका बच्चा जाएगा। ऐसा ना हो कि एक एक करके कमती हो जाए, चले जाए गटर के अंदर। और हर हमेशा हमको हर चीज की तकलीफ है गटर के कारण, यानी कचरे का भी तकलीफ है, हर चीज का तकलीफ है। तो गटर में का पानी जो है हमारे घरों में आता है। अब बच्चे कब तक के घर में बैठेंगे? जैसा पानी खुला वैसा पानी निकल, मतलब बच्चा बाहर निकल गया हमारा। अब उसका ढक्कन खुला था। बस ज्यादा तो क्या बोलेंगे अभी। मुझे बताइए यहाँ पे ढक्कन की क्या अवस्था है, क्या कहेंगे? जब पानी भर जाता है तो पूरा यहाँ पे पूरा ढक्कन सुबह से खुला है। सुबह 9 बजे से पूरा ढक्कन निकला हुआ है। पानी का भराव इतना है कि इंसान जा रहा है तो उसको गटर नहीं नजर आ रहा। बोल बोल के थक जाते हैं कि भाई सब यहाँ से जाइए, बाबू यहाँ से जाइए, बच्चे यहाँ से जाइए। कोई भी आके उसको ध्यान नहीं दे रहा है। एक भी आके के उसको बंद कर देंगे कि क्या करेंगे? आपने महानगर पालिका जब बताया कि ये ढक्कन बंद करो तो क्या कहा उन्होंने? उन्होंने यही बोले कि आप लोग ही बना लो करके, रेती सीमेंट लाके। तो उधर का मैंने पहले बनाया था 1-2 महीना पहले, उधर मैंने बनाई थी, लेकिन उधर सही हो गया तो अभी इधर का खुलने लग गया। यहाँ के नगर सेवक को आपने बताया था? नहीं, उनको नहीं बोले हमने। वो लोग आके देख के ऐसा जाते हैं, लेकिन कुछ रहता है तो करते हैं। लेकिन अभी तो सुबह से जो ऐसा खुला पड़ा तो कोई भी नहीं। जब पानी भरता है जब वो निकल जाता, यही होता रहता है। क्या करेंगे? डर लगता है। एक रास्ता हम लोग बताते रहते हैं। कब तक हम लोग भी करेंगे बताओ? अपने बच्चों को कब तक बचाना? बच्चे स्कूल जाएंगे, अरबी जाएंगे, ट्यूशन जाएंगे।